Okay, so students, today we will continue with some more example of integration, application of integration, and we are going to derive the area of ellipse. Now, ये equation हमने कल लिखा था, if you remember, ये equation of ellipse है, x square upon x square plus y square upon d square equal to 1. If you draw the diagram of this ellipse, then it will be something like this. It will be point C, A, A, 0. This will be C, 0, B. Okay? This is point 0, 0. Now, हमने already समझा है कि ellipse एक symmetric figure होता है. तो अगर आप एक region का area ढूंढोगे, multiply by 4 करोगे, तो it will be giving you the entire area of ellipse. So, हम क्या करेंगे? ये पूरा ellipse है, उसको हम ये पार्ट मतलब आपका ये हुआ what is this equation x equals to 0 this is your point x is equal to a and if we talk about only this line what is this line is y is equal to 0 and if you draw a vertical line here यहाँ पे y की कुछ value आएगी वो यहाँ से मिलेगी कैसे होता conversion y square upon b square is equal to 1 minus x square upon a square so this is equal to what a square minus x square upon a square right so if you take b square in numerator y will be equal to b by a under root of a square minus x square this is your y2 this is your y1 simple hai ki nahi hai sir diagram draw karna aana chahiye ye to aapko samajh mein aa hi jayega ki aapko kya karna hai x ki limit fix karo x ki limit kahan se kahan ja rahi hai 0 to a y के लिए वर्टिकल लाइन ड्रॉ करो या इधर चाहिए y के लिए वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे तो दिस विल बी y1 टू y2 सो व्हाट इज एरिया एरिया ऑफ इलिप्स इज इक्वल टू व्हाट 4 टाइम्स इंटीग्रेशन 0 टू a b बाय a और इफ यू वांट टू राइट यू कैन राइट इट एज y2 माइनस y1 इनटू dx so 4 this is equal to 4 integration 0 to a y2 is what b by a b by a under root of a square minus x square b by a under root of a square minus x square dx so this will be equal to so common can you get b by a is constant 4 b by a is out. So, x square minus x square ka integration? x by 2, copy paste. Plus, x square by 2, sine inverse x by a. Limit is from 0 to a. So, ye ho gaya 4 b by a bracket ke andar. Yahan pe a dalenge to a square minus a square kya hoga 0. यहाँ पे अगर ये रखेंगे तो दिस विल बी ए स्क्वायर बाई टू साइन इनवर्स 1 अपर लिमिट का काम खत्म माइनस लोअर लिमिट सो इफ यू पुट लोअर लिमिट हियर 0 0 जॉब डन चलो सो यहाँ से चलो ये थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं 4 बी बाई ए दिस इज व्हाट ए स्क्वायर बाई टू साइन इनवर्स 1 इज व्हाट पाई बाई टू चलो ये टू टू जा दिस इज कैंसल दिस टू विल गेट कैंसल दिस इज नथिंग मोर देन पाई ए बी तो आपको अगर डायरेक्ट एरिया ऑफ इलिप्स फाइंड करना है जैसे सर्कल का एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर यहाँ पे रेडियस नहीं होता तो दोनों वर्टाइसेस सेमी लेंथ ऑफ सेमी माइनर एंड सेमी मेजर व्हाट इज सेमी माइनर माइनर क्या होता है ये पूरा लेकिन सेमी माइनर मतलब आधा So this is B, this is A. So this is A into B into pi. A into B into pi is your area of entire ellipse. This is the area of this. This is here. Easy hai if you understand it. Okay, so find the area, ye pura chakra area hi find karna hai. Find the area of the region bounded by 4y is equal to kya hota hai 3x square. And 2y is equal to 3x plus 2. ये कौन है पैराबोला ये कौन है लाइन
एच प्लस टू एच कोई बात। अब यहाँ पर आपको x की लिमिट दिख नहीं रही है तो हम क्या करेंगे x फाइंड करेंगे। तो दोनों का इंटरसेक्शन मतलब इधर वैल्यू डालो ये 4y है, कैन यू राइट दिस 2 इनटू 2y इज इक्वल टू क्या बचेगा 3x स्क्वायर। तो दिस इज 2 इनटू बोलो क्या होगा 3x प्लस 12 इज इक्वल टू 3x स्क्वायर। चलो इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 3x स्क्वायर माइनस 6x माइनस 12 टू द 24 इक्वल टू 0। चलो फैक्टराइजेशन में माइनस 24 3 जा 4 3 जा 12 1 3 टू द 6 प्लस 1 7 माइनस 17 2 को स्प्लिट करके लाना माइनस 6 बोलो 12 6 माइनस कहाँ डालेंगे माइनस 12। आई होप फैक्टराइजेशन ओके। सो फ्रॉम हियर यहाँ से क्या होने वाला बोलो 3x square माइनस 12x प्लस 6 माइनस 24 इक्वल्स टू 0 यहाँ से कॉमन क्या निकलेगा 3x x minus 4 plus 6 कॉमन अंदर बचा x माइनस 4 इक्वल्स टू 0 ओके। फर्दर इफ यू हैव द वैल्यू ऑफ x व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x 3x प्लस 6 इज इक्वल टू 0 सो दिस इज 3x इज इक्वल टू माइनस 6 सो x इज इक्वल टू माइनस 6 प्लस 3 क्या होगा माइनस 6 एंड दूसरी x की वैल्यू क्या होगी x इक्वल टू 4 x इज इक्वल टू होगा 4 चलो सो माइनस 2 एंड 4 x के लिए भी आ गए। तो अगर आप डायग्राम ड्रॉ भी करोगे तो आपको सीधा इंटीग्रेशन मिलेगा और एरिया मिलेगा एरिया इज इक्वल टू इंटीग्रेशन माइनस 2 टू 4 y2 minus y1 into dx. Now name any one of the equations as y2 and another as y1. So what will be your y1? What will be y2 and y1? See. Directly give it. This is equal to integration minus 2 to 4 y2. So this is equal to y2 relation. So 3 by 4 x square minus 3 by 2x plus minus 6 dx. ये माइनस क्यों आ गया? बाहर माइनस से अंदर प्लस है तो दोनों चेंज हो जाएंगे इसका एरिया फाइंड करो आंसर। चलो मैं इसको ग्राफ ग्राफ से समझा देता हूँ इससे डायरेक्ट आंसर मिलेगा। बट व्हाट आर द टू कॉज बोलो एक है वाई इज इक्वल टू और यू कैन राइट दिस चलो वाई इज इक्वल टू क्या है या एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 4/3y एंड दूसरा है वाई इज इक्वल टू 3/2 एक्स प्लस 6 चलो इसका डायग्राम क्या बनेगा x का पावर y का पावर क्या है 1 पॉजिटिव है कि नहीं तो ये डायग्राम तो कैसे आएगा वर्टेसिस तो क्या है इसका व्हाट इज द वर्टेसिस x माइनस 0 होल स्क्वायर इज इक्वल टू 4/3 y माइनस 0 वर्टेसिस 0 0 चलो अब इसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमने फाइंड किया है क्या एक है माइनस माइनस 2 अप्रोक्सीमेटली हियर इज माइनस 2 कॉमा y और दूसरा यही पॉइंट आएगा 4 कॉमा y तो इसको जॉइन कर लेंगे तो यू विल गेट द लाइन यू गेट द लाइन एंड द एरिया इज दिस कौन सा रीजन है ये ओके। तो उसकी लिमिट चेक करो ये माइनस की लिमिट क्या है x इज इक्वल टू माइनस 2 तो ये कौन सा जा रहा है x इज इक्वल टू 4 x की लिमिट फिक्स हो गई y की वैल्यू के लिए क्या करेंगे हम y की वैल्यू के लिए एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे चलो व्हाट इज y हियर पैराबोला व्हाट इज y हियर लाइन दिस इज y1 दिस इज y2 अगर आगे पीछे हो भी जाता है तो मैंने कल बोला था
ये एरिया फाइंड कर रहे हैं, नेगेटिव है तो भी क्या लगेगा ना पॉजिटिव, बोला डायग्राम लग रहे हैं ड्रॉप किया, चलो आगे दिस एग्जांपल इज दैट एनी प्रॉब्लम. ओके योर नेक्स्ट एग्जांपल इज हियर, y इज इक्वल टू क्या 2x माइनस x स्क्वायर, व्हाट इज दिस पैराबोला, पैराबोला है लेकिन वर्टाइसिस क्या होगी, ठीक डायरेक्ट अगर विदाउट डायग्राम करना है तो यू नो वेरी वेल क्या करना है, मिक्स करो गेट द वैल्यू ऑफ x, सीधा x के वैल्यू के ऊपर इंटीग्रेशन करो आंसर, लेकिन थोड़ा डायग्राम से समझेंगे तो ये हो जाएगा x स्क्वायर, x स्क्वायर माइनस 2x प्लस y इज इक्वल टू 0. चलो मैं क्या करूंगा, इधर मुझे चाहिए x स्क्वायर माइनस 2x प्लस 1 प्लस y माइनस 1 इज इक्वल टू 0. तो ये हुआ परफेक्ट स्क्वायर, किसका x माइनस 1 होल स्क्वायर. अगर मैं ये टर्म को उधर साइड पे ले जाऊं, y मुझे आगे ही चाहिए तो आई शुड राइट माइनस y माइनस 1, एनी प्रॉब्लम, हमें पता है कि y आगे चाहिए तो फिर y की आप रिप्लेसमेंट क्यों करें, सीधा ये पूरा टर्म हटा के उस साइड पे ले लिया. सो योर y पावर इज 1, आगे नेगेटिव है, सो ये पैराबोला का वर्टेक्स क्या आने वाला है 1 1, वेयर इज 1 1, ये रहा बराबर 1 1 है. अब ये इधर से पास होगा, इधर कहाँ होगा, उसके लिए वाई जीरो रख लो, समझ में आता है, अभी तक ऐसा क्रो हमने इधर नहीं किया, सिंपल थे. अब ये आया है परफेक्ट स्क्वायर बनाने वाला, अब यहाँ पे मैं अगर वाई की वैल्यू जीरो डालूंगा तो मुझे एक्स के पॉइंट मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, तो इफ आई पुट वाई इक्वल टू जीरो हियर तो ये क्या पॉइंट मिलेगा, एक्स कॉमन निकलेगा एक्स माइनस टू इज इक्वल टू जीरो, सो एक्स इज इक्वल टू क्या हुआ जीरो, x will be equal to क्या हुआ 2, so it will be passing through and this point is 2. Okay, ये मेरा बोल. So दूसरा कौन सा लाइन, y is equal to minus x. अब मुझे पता है वो क्या है, इसलिए मैं डायरेक्ट ऐसे ड्रॉ कर सकता हूँ, y is equal to x की लाइन ऐसे आती है, y is equal to x कैसा होता है, मतलब y इक्वल टू माइनस x ये होगा. चलो y इक्वल टू माइनस, दिस इज योर लाइन y इक्वल टू माइनस x, अब ये पॉइंट भी ऑब्वियसली 0 0 आएगा, चेक करो x 0 डालेंगे तो y क्या आएगा 0, बराबर यहां पे ये पॉइंट कौन सा होगा दैट वी हैव टू फाइंड, बिकॉज़ x की वैल्यू कहां से कहां जा रही है यू डोंट नो, तो हम क्या करेंगे y is equal to minus x रखो, so minus x is equal to 2x minus x square. So if I take minus on the other side, it will be 3x minus x square is equal to 0. X is common, x 3 minus x is equal to 0. So एक होगा x is equal to 0, एक होगा 3 is equal to x. So one is 0 0, another is this point is 3 comma. 3, x की वैल्यू 3 है, 3 कॉमा y, हमें y की वैल्यू में इंटरेस्ट नहीं है, वी आर लुकिंग फॉर x, तो x की मिनिमम वैल्यू क्या है 0, मैक्सिमम क्या गई 3, y 1, एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो, व्हाट इज y हियर, y इज इक्वल टू माइनस x, व्हाट इज y हियर 2x माइनस x स्क्वायर रूट ऑफ y 2, सो y 1 इज इक्वल टू व्हाट माइनस x, y2 is equal to क्या हो गया 2x minus x square, any problem? Area A is equal to integration 0 to 3 y2 minus y1 dx, my job is over. यहाँ से integration सिखाने या मेरे पास में आएगा ना, यहाँ से टाइम बचाओ. ओके स्टूडेंट्स, टुडे विल कंटिन्यू विद द फोर्थ एग्जांपल, दोनों पैराबोला है, कैसे पता चलेगा पैराबोला है, एक है y इज इक्वल टू क्या है 4 माइनस x स्क्वायर एंड दूसरा है y इज इक्वल टू x स्क्वायर माइनस 4. सो यूजुअली पैराबोला x स्क्वायर से स्टार्ट होता है, x स्क्वायर इक्वल टू 4 माइनस y, बट माइनस विल बी ऑफ y माइनस 4, एनी प्रॉब्लम यहां पे x square is equal to हो जाएगा, I will keep x square there, minus 4 को हटा दो, this is y plus 4,
लेकिन हमें पता है कैसे लिखना है y minus minus 4 yes or no any problem चलो इसका vertex क्या होगा vertex will be 0 comma 4 ना minus minus होता है x minus 0 y minus 0 याद तो रखो इतना चलो इधर vertex क्या होगा 0 minus 4 अब इधर पॉजिटिव है इधर क्या है नेगेटिव है चलो पहले इतना कंप्लीट करते हैं दिस इज 04 व्हेयर इज 04 हियर अब 04 वर्टेक्स है बराबर 04 वर्टेक्स है माइनस है तो कॉनकेव ओके देन 0 माइनस 4 दोनों जो पैराबोला है एग्जैक्टली सिमेट्रिक है माइनस 4 प्लस 4 वर्टेक्स है बराबर आगे भी कोएफिशिएंट सिर्फ नेगेटिव का डिफरेंस है तो ये यहाँ से जाएगा ऐसे दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी एक ही आएगा चेक करो दोनों में y की वैल्यू 0 डालो इसमें y 0 डालेंगे तो x square is equal to क्या आएगा 4 तो x is equal to क्या मिला प्लस और माइनस 2 ये क्या होगा माइनस 2 कॉमा y ये होगा 2 कॉमा y अब पूरा रीजन सिमेट्रिक है What I will do? I will only find the area of this part. जैसे रीजन है ये कौन सा लाइन है 0 0 So you know very well what is this line? What is this line? X equal to 0. What is this line? X equals to 2. If you draw the vertical line here, what is y here? Y equal to 0. What is y here? ये कौन सा parabola है? ऊपर से नीचे वाला ये वाला. तो y इज इक्वल टू क्या होगा 4 माइनस x स्क्वायर एनी प्रॉब्लम सो एरिया इज इक्वल टू क्या होगा एरिया इज इक्वल टू 4 टाइम्स इंटीग्रेशन 0 टू 2 0 टू 2 y2 माइनस y1 dx नाउ व्हाट इज y2 हियर 0 टू 2 व्हाट इज y2 4 माइनस x स्क्वायर 4 माइनस x स्क्वायर माइनस जीरो डीएक्स आंसर हो जाएगा ओके सो वी कंटिन्यू विद द नेक्स्ट एग्जांपल हियर एरिया ऑफ द रीजन बाउंडेड बाय द कर्व वाई इज इक्वल टू एक्स वाई इज इक्वल टू 1 एंड वाई इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर बाय 4 सो दिस इज व्हाट एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू क्या होगा 4y पता ना कौन सा पैराबोला है ओके दूसरी लाइन है y इक्वल टू x ये भी पता होनी चाहिए क्या है सो y इक्वल टू x क्या होता है डायरेक्ट तो यहाँ पे कोई पॉइंट ऑफ ये तो 0 0 है या कंफर्म राइट और ये पॉइंट कौन सा आएगा y इक्वल टू 1 डालो इधर सॉरी y इक्वल टू x इफ यू पुट y इक्वल टू x इट विल बी x स्क्वायर इज इक्वल टू 4x सो x स्क्वायर माइनस 4x इज इक्वल टू क्या होगा 0 एक x x minus 4 is equal to 0 एक होगा x equal to 0 another will be x equal to 4 so this point will be 4 comma y another line is y is equal to 1 y is equal to 1 मतलब इसे suppose this line okay so y equal to 1 डाला y equal to 1 तो x की वैल्यू क्या होगी 1 क्योंकि ये लाइन कौन सी है y equal to x है कि नहीं We put y equal to 1 here. What is this point? Y की वैल्यू 1 डालो इधर. X वैल्यू क्या होगी? X square equal to 4. तो X equal to क्या होगा? 2 comma 1. Yes or no? So reason कौन सा हुआ? पहला बोला y equal to and y equal to x. कौन सा reason हुआ? Okay. इसको थोड़ा मैं कट करके बाहर ले लेता हूँ. ये रीजन बना थोड़ा एनालाइज कर लिया ये कब हुआ 0 0 ये पॉइंट है 0 0 दिस इज द पॉइंट 1 1 दिस इज पॉइंट 2 1 तो अब दिमाग ठंडा करके अगर मैं हॉरिजॉन्टल एक्स की वैल्यू 0 से कहाँ जा रही है 2 लेकिन वाई की वैल्यू के लिए थोड़ा ध्यान देकर समझो अगर मैं एक्स की लिमिट ले लेता हूँ 0 से 2 चलेगा चलो 0 से 2 y की लिमिट ले के लिए मैंने इधर लाइन ड्रॉ किया सो इधर y की वैल्यू कुछ है व्हाट इज y इज इक्वल टू x स्क्वायर बाय 4 व्हाट इज y हियर
ओके अब ये पूरे रीजन में कंटिन्यू रहेगा, ये पूरे रीजन में कंटिन्यू रहेगा, आया ना, कंटिन्यू रहेगा मतलब y की वैल्यू पूरे रीजन में, इधर भी y इक्वल टू x है, इधर इधर y इक्वल टू x है, हियर y इक्वल टू x, क्या ये लाइन, ये पूरी लाइन जो है वो कौन सी, व्हाट इज दिस लाइन, व्हाट इज दिस लाइन, y इज इक्वल टू 1, सो हियर इट इज y इज इक्वल टू व्हाट, 1, तो यहाँ पे वैल्यू चेंज हो रही है, देखो ये है y इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर बाई 4 बराबर है, लेकिन यहाँ पे चेंज हो रहा है y इक्वल टू 1, एनी प्रॉब्लम, कहाँ से चेंज हो रहा है y इक्वल टू 1, कहाँ से चेंज हुआ y इक्वल टू 1, ये पॉइंट, यहाँ तक y इज इक्वल टू एक्स चल रहा था, फिर ये पॉइंट के ऊपर से y इक्वल टू क्या हो गया 1, तो आपका जो पूरा रीजन है वो दो पार्ट में कवर हो रहा है, एक पार्ट हुआ ये वाला, दूसरा पार्ट हुआ ये वाला, ये तरीका सॉल्व करने का जो हमारा प्रेडिक्स कल है, एक्स को फिक्स किया वाई की लिमिट दे दो बराबर, तो ये भी कर लेते हैं, बाद में शॉर्टकट भी लिखा था, सो अगर मैं रीजन वन की बात करूँ, रीजन वन एंड रीजन टू, तो रीजन वन में एक्स की लिमिट कहाँ से कहाँ जा रही है, एक्स इज इक्वल टू 0 टू एक्स इज इक्वल टू कहाँ जाएगा 1, देखो एक्स की मैक्सिमम वैल्यू कहाँ जा रही है 1, समझ आ रहा, एक्स इक्वल टू कहाँ गया 0 से लेके, ये पूरा रीजन की बात कर रहा हूँ, आई एम टॉकिंग अबाउट दिस रीजन, this region is covering the value of x equal to 0 to x equal to 1, yes or no? Then y, y1 is equal to kya hoga? x square by 4, and y2 is equal to kya hoga? x, dikh raha aapko ye yellow, can you see the yellow line or not? Yes. This yellow line, y is equal to x square by 4, y is equal to what? x, yahan pe what is the value? Y is equal to x square by 4 region 2 mein, but x kahan se kahan ja raha hai? 1 से लेके x इज इक्वल टू कहाँ जा रहा है 2, कैन यू सी दैट और नॉट, 1 टू 2, y1 व्हाट इज y1 इज इक्वल टू x स्क्वायर बाय 4 एंड y2 इज इक्वल टू 1, वी विल कंटिन्यू विद 8th एग्जांपल, सिमिलर एग्जांपल दैट वी आर डूइंग ऑलरेडी, चलो सो y इज इक्वल टू 2x स्क्वायर प्लस 10, ये भी पैराबोला है, व्हाट इज द पैराबोला, 2x स्क्वायर इज इक्वल टू y माइनस 10, एनी प्रॉब्लम, सो ये हो जाएगा x स्क्वायर इज इक्वल टू 1 अपॉन 2 y माइनस 10, y इज इक्वल टू 2x स्क्वायर प्लस 10, व्हाट इज y हियर, y इज इक्वल टू 4x प्लस 16, चलो पहले तो इसको सॉल्यूशन लाओ, एक्स के कौन से दो पॉइंट जा सकते हैं इसका जाइए, सो गेट दैट पॉइंट, सो 4x क्या होगा, अगेन 4x इज इक्वल टू 4x प्लस 16 इज इक्वल टू 2x स्क्वायर प्लस 10, चलो तो यहां से 2x स्क्वायर माइनस 4x ये कौन है 10 माइनस 6 इज इक्वल टू 0, तो x के दो पॉइंट यहां से मिल जाएगा, 6 2 जा 12 माइनस 12 को स्प्लिट करके लाना माइनस 4, 6 2 जा माइनस 6 प्लस 2, आई होप फैक्टराइजेशन आपको आता है, टेंथ में आता है, ओके फर्दर, सो 2x स्क्वायर दिस इज 2x स्क्वायर माइनस 6x प्लस 2x माइनस 6 इज इक्वल टू 0, सो व्हाट इज कॉमन आउट ऑफ दिस 2x, अंदर क्या बचा x माइनस 3 प्लस 2 कॉमन, क्या बचा x माइनस 3 इज इक्वल टू 0, सो यू विल गेट द टू वैल्यू ऑफ x, व्हाट इज दैट, एक होगा 2x is x is equal to minus 1, x is equal to minus 1 and x is equal to क्या आएगा 3, yes, okay, minus 1 and 3, so सीधा इसको solve करो, कैसे कर लेंगे, diagram की side से चला गया, minus 1 to 3 and y to minus 1 करो, diagram भी देखना है, draw कर दो, homework में देता हूँ, area will be equal to what, what is area, integration minus 1 to 3, y2 minus y1 and diagram is for your homework. मुझे कल दिखाना है डायग्राम आप कैसे ड्रॉ करते हो. ओके दिस इज योर 8th एग्जांपल. ये भी इजी है. y is equal to क्या हुआ? 5 minus x square. x की दो वैल्यू ऑलरेडी मेंशन है. x एक्सिस का मतलब क्या होता है? y equal to 0. Now if you put y equal to 0 here, what is the case? इसमें थोड़ा डिफरेंट है, डायरेक्ट करने जाएंगे तो आंसर नहीं आएगा, क्यों देखो
x is equal to kya aayega, x is equal to plus or minus root 5. So if you draw this parabola, what is the parabola here, samjho isko proper. Iska hoga x square is equal to minus karke y minus 5. Yes or no? What is the vertex? 0, 5. 0, 5 yahan pe aata hai. अब मैं जब इसको नीचे ले लूंगा तो आई विल गेट y इक्वल टू 0. y इक्वल टू 0 डाला तो x की वैल्यू क्या मिली, प्लस और माइनस रूट 5. सो इफ यू इंटरसेक्ट x एक्सिस इन व्हाट इज दिस पॉइंट, रूट 5 कॉमा 0. नाउ यू टेल मी रूट 5 की वैल्यू क्या होती है, 2 से बड़ी. रूट 4 क्या होता है, 2. रूट 5 इज 2 से बड़ा और नॉट. सो व्हाट इज x हियर, सो देयर विल दिस लाइन कमिंग, x इक्वल टू 2 यहां आएगा. x इक्वल टू कहाँ है, पॉइंट से इस साइड. ओके, एंड ये भी थोड़ा चेंज कर लेता हूँ मैं. ओके, दिस इज पॉइंट रूट 5 कॉमा 0 एंड अनदर लाइन इज x इक्वल टू 3. ओके, x इक्वल टू 3 ये रहा. Okay, so if you put x equal to 3 here, we are looking for 3, 1. So, now we have the region, so the one side region. Also, they have mentioned one side axis and x axis. So, aap mujhe bataiye, x axis parabola and x equal to 2 and x equal to 3. One side region hua. Ek region to ye aaya. And dusra kaun sa hua? आपका एरिया होगा, ये जो पॉइंट है वो रूट फाइव है, रूट फाइव रूट फाइव कॉमा 0. तो एक लाइन आपकी होगी, फिर ड्रॉ द वर्टिकल लाइन लाइक दिस. एक्चुअली रूट फाइव इज द रूट फाइव मिड पॉइंट में आता नहीं है 2 और 3 के, तो एग्जैक्टली ये सिमेट्रिक होगा वो कह नहीं सकते. एग्जैक्टली मिड पॉइंट होता तो हम ले लेते कि ऊपर और नीचे सेम होगा, लेकिन रूट फाइव इज नॉट मिड पॉइंट ऑफ 2 और 3. तो हम क्या करेंगे, इसको रीजन वन प्लस रीजन टू. चलो रीजन वन का एक्स का लिमिट क्या रहेगा, 2. तो एक्स इज इक्वल टू क्या रहेगा, रूट 5. एंड व्हाट इज वाई, यहाँ पे वाई की वैल्यू क्या है, वाई वन इक्वल टू 0, वाई टू इज इक्वल टू, यहाँ पे वाई क्या रहेगा, 5 माइनस एक्स स्क्वायर. सो आपको एक रीजन यहाँ से मिलेगा. व्हाट इज द एरिया ऑफ रीजन वन, मतलब A1. A1 इज इक्वल टू इंटीग्रेशन 2 to root 5, y2 minus y1 is 5 minus x square. Okay, and a2 is equal to के लिए चलो x क्या रहेगा, root 5 to x is equal to क्या रहेगा, 3 y2. चलो यहाँ पे करेंगे vertical line draw करेंगे, what is y here, 0. So y2 is equal to क्या रहेगा, this is y. क्या बचेगा, पाईओ माइनस एक्स स्क्वायर एंड वाई वन इक्वल टू 0. सो फंक्शन सेम होगा, विल द फंक्शन बी सेम और नॉट. सो आपका पूरा जो रास्ता है 2 से 5 का, वो क्या बन जाएगा, इंटीग्रेशन a2 विल बी इक्वल टू इंटीग्रेशन रूट 5 टू 3 पाईओ माइनस एक्स स्क्वायर. दोनों को अलग अलग ही कर ले, नो डाउट. ये 0 2 टू रूट 5 है, रूट 5 टू 3 है, सेम है, लेकिन यहाँ पे माइनस का डिफरेंस आ सकता है. अगर आप इसको y2 ले लो, y1 ले लो, तो दोनों का अलग अलग ही कैलकुलेट हो जाएगा. तो यहाँ से a1 एंड a2 कैलकुलेट करो एंड यू विल गेट टोटल एरिया इज इक्वल टू ये इज इक्वल क्या करना, a1 प्लस a2. मुझे सॉल्यूशन के साथ लिखा हुआ नहीं, मैंने सबके रिजल्ट ये नहीं है, इंटीग्रेशन के लिए बाकी रखा है, सोल्यूशन टू मोर.